السلام یا حسین. جیسے میں نے کہا نا, کچھ مجبوریاں ہیں, نہیں تو دل کرتا ہے کہ بس افنان صاحب یہی پڑھتے رہیں السلام یا حسین, اور ہم بھی ساتھ یہی کہتے رہیں السلام یا حسین. کیونکہ حضرت آپ نے حسین کو پڑھا نہیں, ہم حسین کو مولویوں کی حد تک ہی جانتے ہیں بس. کبھی آپ خود کتابیں کھول کے پڑھیں تو پھر آپ کے بھی اندر سے آواز آئے گی السلام یا حسین. امام علی مقام کی تو حضرت شان جدا ہے, حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. یہ جب سانحہ کربلا رونما ہوا و گزر گیا تو امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا پابند سلاسل زنجیریں ڈلی تھیں امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو امام جا رہے تھے تو راستے میں امام زہری, یہ حدیث کے بہت بڑے امام گزرے ہیں, حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے. تو جب امام زہری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, جس کو پنجابی میں ہم سنگل کہیں گے, وہ سنگل ڈلے دیکھا نا زنجیریں, تو محبت تھی حضرت اہل بیت سے, تو امام زہری رو پڑے, امام کو دیکھ کے نا آپ رو پڑے. تو امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام زہری سے پوچھا کہ بھائی کیوں رو رہے ہو؟ تو عرض کی حضور دیکھیں تو صحیح, آپ کو زنجیریں ڈلی ہیں تو رو نا تو کیا کروں. بڑا تاریخی جواب دیا حضرت, تاریخی خوبصورت جملہ آپ نے ارشاد فرمایا, اے زہری یہ تو اللہ کی رضا ہے, ہم اس لیے خاموش ہیں, باقی کون ہے جو ہمیں زنجیریں ڈال سکے. دیکھا حضرت نے جھٹکا دیا, ساری زنجیریں ٹوٹ کے گر گئی. کون ہے بھائی جو ہمیں زنجیریں پہنا سکے؟ یہ تو یہ ہے جیو میرے دکھ وچ راضی سکھ نوں چولے. آپ نے جھٹکا دیا, ساری زنجیریں ٹوٹ کے گر گئی. تو پھر حضرت اندر سے نہیں آواز آتی السلام یا حسین, کیوں؟ عام شخصیت نہیں ہے حضرت, شان کیا ہے؟ طاقت ہندیاں زور نہ لایا. وہ کون ہے بھائی جو ہمیں زنجیریں پہنا سکے؟ ہاں بات یہ ہے کہ مالک کی رضا یہ ہے, طاقت ہندیاں زور نہ لایا, بیٹھے مل رضائی, پانی باج پیاسے ٹر گئے دین دنیا دے سن. یہ تو مالک کی رضا تھی, اور ان لوگوں نے بتا دیا کہ حضرت مالک کی رضا پہ راضی کیسے رہ جاتے. پھر حضرت اندر سے آواز اٹھتی ہے قربان جائیں حضرت, یہ تو وہ کہتے ہیں چاہیں تو اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی. وہ بھائی جن کے صاحبزادوں کی یہ شان ہے تو پھر تصور کرو امام حسین کی کیا شان ہوگی. پھر حضرت اندر سے نہیں بیان کرنے کو دل کرتا, دل کرتا جنہ وقت ہے نا اے پڑھیے السلام یا حسین. وہ بتا دیا حضرت بندگی, وہ رنگ عشق ہیں نا سارے حضرت, سارے عشق ہیں, یہ سارے عشق کے رنگ ہیں, یہ سارے عشق. عشق تے آتش دوئیں برابر, پچھلے جمعے بھی عرض کیا تھا, ہوے عشق دا تا ہوتے کھیرا, آتش ساڑے ککھ تے کنیڑا تے عشق ساڑے دل جیڑا, آتش نوں تے پانی بجھاوے دسو عشق دا دارو کیڑا ہے. عشق کا دارو پھر حضرت محبوب کی دید ہی ہوتی ہے, عشق کا اور کوئی دارو نہیں ہے. یہ سلطان الہند خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنے ملفوظات میں لکھتے ہیں, حضرت رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ نے, یہ خادموں کا عالم ہے حضرت. ایک دن آپ کے گھر سے نا آوازیں آ رہی تھیں ہائے آگ ہائے آگ, تو ظاہر ہے سارے بڑی محبت کرتے تھے حضرت رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. تو کیا ہوا, جو اہل محلہ تھے نا اہل علاقہ, وہ برتن لے کے نا کنویں سے پانی بھر کے رابعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی طرف بھاگ گئے, کیونکہ رابعہ پکار جو رہی تھی ہائے آگ ہائے آگ ہائے آگ. تو راستے میں نا ایک اللہ کے ولی بھی رہتے تھے جو واصل تھے, تو آپ نے لوگوں کو روک لیا, او بھائی کدھر جا رہے ہو؟ تو لوگوں نے عرض کیا رابعہ اپنے گھر میں بیٹھی آوازیں دے رہی ہیں ہائے آگ ہائے آگ, تو ہم اس کی آگ بجھانے جا رہے ہیں. آپ نے فرمایا یہ وہ آگ ہے جو پانی سے نہیں بجھے گی, تو محبوب کی دید سے بجھے گی. آتش نوتے پانی بجھاوے دسو عشق دا دارو کیڑا, غلام فریدا اتھے ککھ نہیں بچدا جتھے عشق دا ہو جائے ڈیرا.
इश्क के रंग हैं हजरत सारी। फरमाया हमें कौन सुलाखे, हमें कौन हजरत संगल डाल सकता है। ये तो बात ये है कि ये उसकी रजा है, ये उसकी रजा है। हाँ हजरत, वो तो बहुत बड़े लोग थे ना हजरत। कोशिश करो हम भी इसी राह पे चल निकले और अपने अल्लाह की रजा पे राजी रहना सीखे, अपने अल्लाह की रजा पे राजी रहना सीखे। अच्छा हजरत, एक फिक्रा है जो थोड़ी तकलीफ दे रहा है, थोड़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा तकलीफ दे रहा है, और हमारे बच्चों की भी सादगी है। उसकी सबसे बड़ी वजह है हमारा उलमा से ना कोई आपस में कोई राबता ना होना, तो फिर हमें पता ही नहीं होता कि हजरत ये फिक्रा आगे चलाने वाला है भी या नहीं, इस फिक्रे का बानी कौन है, इस फिक्रे का मूजद कौन है। हम बस को चला देते, बड़ा चला ये फिक्रा 10 मुहर्रम के दिनों में ना, व्हाट्सएप पे स्टेटस लगा, फेसबुक पे स्टेटस लगा। अब मुझे कुछ तकरीबन याद नहीं है, वो एक ही बार मेरी नज़र से गुजरा तो मैंने उसको नोट कर लिया कि इंशाल्लाह जुमे में इसके हवाले से गुफ्तगू ज़रूर करेंगे। तो मानी और मफहूम यही है, अल्फाज थोड़े आगे पीछे हो सकते हैं। फिक्रा ये था जी, इश्क दो ही बार हुआ, एक बार अल्लाह ने किया तो दुनिया बना दी, दूसरी बार हुसैन ने किया तो दुनिया लुटा दी। ओ भाई ज़रा गौर तो करो, क्या यार सिर्फ दो ही बार हुआ। चलो मैं आपको थोड़ा और आसान करके बताता हूँ। एक फिक्रा है मैं आलिम हूं, हालांकि ये भी अच्छा नहीं है, मैं है ना इसमें हजरत। दूसरा फिक्रा है सिर्फ मैं ही आलिम हूं, तो ये सिर्फ ठीक है? ओ भाई मेरे आगे शेखुल हदीस व तफसीर हाफिज गुलाम हैदर खादमी साहब है, मेरा सिर्फ उनका इनकार कर रहा है। इधर जाएं तो हाफिज नियाज अहमद अल अजहरी है उस्तादुल उलमा, मेरा सिर्फ उनका इनकार कर रहा है। ये बिल्कुल सात इम्तियाज सिद्दीकी साहब है, मेरा सिर्फ उनका इनकार कर रहा है। ये थोड़ा आगे जाए तो सैयद अली रजा शाह साहब है, मेरा सिर्फ उनका इनकार कर रहा है। ये फिक्रा के जी इश्क सिर्फ सिर्फ ने सब का इनकार कर दिया हजरत। और चलो मैं सब पे नहीं गुफ्तगू करूंगा, तो अगर आप सिर्फ लगाएं तो क्या मौला अली ने नहीं इश्क किया? क्या इमाम हसन ने भी इश्क नहीं किया? क्या हजरत इब्राहिम ने इश्क नहीं किया? या बुनैया इन्नी अराफिल मनामी अन्नी अजबहु का, ये इश्क नहीं था? ओ पुत्र मैं ख्वाब देखा तेरे गले ते छुरी चलाड़ने। या बातिफाल मा तू उमर इंशा अल्लाह मिन साबरीन, अब्बा जी करो जो तुम ऑर्डर देता गया है, अल्लाह ने चाहा तो ही सबर करना ले चुपाओगे, इश्क नहीं था? ये हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, इकबाल जब गए ना हजरत मुजद्दिद के मज़ार पे, तो इकबाल ने क्या लिखा? इकबाल कहते हैं हाजिर हुआ मैं शेख मुजद्दिद के लहद पर, वो खाक के है जेरे फलक मतला अनवार, उस खाक के जर्रों से हैं शर्मिंदा सितारे, उस खाक में पोशीदा है वो साहब इसरार, गर्दन न झुकी जिसकी जहांगीर के आगे, बर वक्त किया अल्लाह ने जिसको खबरदार। ये फारूकी बुजुर्ग हैं हजरत, हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला की नस्ल से हैं। तो मेरा 27वीं 28वीं पुश्त में या मेरे नहीं इस वक्त याद, ये हजरत उम्र से सिलसिला नस्ल मिलता है। ये हजरत के लिए लिखा है कि शब बारात की रात थी, तो आप अपने मामूलात से फरागत हासिल करने के बाद ना अपने हुजरे में बैठे थे, तो बीबी साहब आ गई, रंग पीला जर्द, घबराई हूँ। हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी ने पूछा अपनी जोजा मोहतरमा से कि भाई तुम इतना क्यों घबराई हो? तो अर्ज़ करती हैं इस शब बरात से लेकर अगली शब बरात तक जिस जिस का इंतकाल होगा ना, आज रात उसका नाम लोहे महफूज से काट दिया जाएगा, तो मुझे ये परेशानी खाए जा रही है, पता नहीं मेरा नाम लिखा है या काट दिया गया। अब ज़रा हजरत मुजद्दिद का जवाब सुनना। आप फरमाते हैं तुझे अभी पता ही नहीं कि तेरा नाम लिखा है या काट दिया गया, फिर भी तेरा ये हाल है, उधर ऐसे भी तो देख जिसे अपना नाम कटा हुआ दिखाई भी दे रहा है। वो भाई अगर हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी की ये शान है कि उनको सरहिंद में बैठकर लोए महफूज पर अपना कटा हुआ नाम दिखाई दे रहा था, तो क्या मौला अली को नहीं पता था कि मिंबर में अब्दुलरहमान इब्ने मुलजम बैठा है? ये इश्क नहीं था? क्या इमाम हसन को नहीं पता था जोधा ने मुझे जहर देना है? ये इश्क नहीं था? वो नहीं यार, फिक्रे देखा करो पहले, ये फिक्रा कैसे। चलो मैं हजरत अबू बकर हजरत उमर की तो बात ही नहीं ना कर रहा, सबका इनकार हो गया, इश्क सिर्फ दो ही बार हुआ जी, अल्लाह ने किया तो हुसैन ने की, बाकी किसी ने इश्क नहीं किया। नहीं हजरत, फिक्रों पे गौर किया करो फिर उन्हें आगे चलाया करो। मौलाली का इनकार हो गया, इमाम हसन का इनकार हो गया, हजरत सईदा फातिमा का इनकार हो गया हजरत, फिक्रों पर गौर। इस तरह एक और फिक्रा भी बड़ा चला, तकरीबन सब ने उसको बड़ा शेयर किया जी, अल्लाह होने का भी बड़े लोगों ने दावा किया, मोहम्मद होने का भी बड़ा दावा किया, लेकिन आज तक किसी ने हुसैन होने का दावा नहीं किया। भाई खुदा का नाम लो, फिक्रे की गहराई तक तो जाओ यार, ये क्या फिक्र है, इसका मफहूम आप जानते हो क्या है?
अल्लाह होने का भी दावा किसी ने नहीं किया, मोहम्मद होने का अल्लाह होने का भी दावा लोगों ने किया, नमरूद ने किया, फिरौन ने किया, मोहम्मद होने का दावा भी बड़ों ने किया, मुसैलमा कज़्ज़ाब ने किया, बड़ों ने किया, जी हुसैन होने का दावा आज तक किसी ने नहीं किया। इसका पता क्या मतलब बनता है? आप सब ने हजरत स्टेटस लगा रखा था इस फिक्रे को, दावा तो चलो मैं फिर उधर नहीं जाता, मैं फिर इधर ही आता हूं और अपने भाइयों को दावत फिक्र देता हूं। हुसैन को ऐसे झूठे सहारों की जरूरत नहीं है हजरत, फिक्रों पर गौर किया करो। दावा तो आज तक फिर किसी ने अली होने का भी नहीं किया, चलो मैं उस साइड तो जा ही नहीं रहा। दावा तो आज तक किसी ने हसन होने का भी नहीं किया हजरत, फिक्रों पे गौर किया करो हजरत, फिर उनको आगे चलाया करो। किसी आलिम से पूछो हजरत इस फिक्रे का मानियो मफहूम क्या बनता है। अपनों का इनकार हो गया हजरत, जी सिर्फ दो बार हुआ हजरत। हुसैन को नहीं ऐसे झूठे सहारों की जरूरत, हुसैन एक अपना जुदा मुकाम रखते हैं हजरत। वो कुछ भी ना हो तो हुसैन के लिए यही बड़ा है, हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से। मैंने उस दिन यह रिवायत मुकम्मल बयान नहीं की थी, आज मैं उसको मुकम्मल बयान करूंगा। हुजूर नबी करीम अलैहि सलातो सलाम के दाएं जानू पे हजरत सैयदना इब्राहिम अलैहि सलाम बैठे हैं, आपके साहबजादे। दाएं पे हजरत इमाम हुसैन बैठे हैं और बाएं पे हजरत इब्राहिम बैठे हैं। हजरत जिब्राइल अमीन अलैहि सलाम हाजिर हुए, अल्लाह का सलाम पेश करने के बाद अर्ज किया, महबूब अल्लाह जल्ला शानहू फरमा रहे हैं कि एक रख लें एक दे दें, आपकी मर्जी। अब एक पे नवासा है इमाम हुसैन और एक पे हुजूर के साहबजादे हैं। नबी अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया जिब्रील हुसैन रख लिया, इब्राहिम दे दिया। हजरत इब्राहिम का विशाल हो गया। अब पता है कि जब भी हजरत इमाम हुसैन नबी अलैहि सलाम की बारगाह में हाजिर होते थे, हुजूर किस तरह इस्तकबाल करते थे इमाम हुसैन का। हुजूर फरमाया करते थे मरहबा हुशामदीद, ऐ ओ आने वाले जिस पर मैंने अपना बेटा फिदा किया है। हुसैन को ऐसे झूठे फिक्रों की कोई जरूरत नहीं हजरत, और हुसैन को ऐसी शान की भी कोई जरूरत नहीं कि सबकी शान का इनकार कर दिया जाए। और हुसैन नहीं हजरत, हुसैन तो एक मुनफरद शान रखने वाली हस्ती है। कौन है हुसैन सा हजरत? इसलिए मेरे दोस्तों ऐसे फिक्रों को ना चलाया करो हजरत। तकरीबन सब ने स्टेटस लगा रखा था, मुझे बड़ी तकलीफ हुई, यार लोगों को हो क्या गया, देखो तुझे सबका इनकार हो रहा है। इश्क जी सिर्फ दो बार हुआ, अली ने इश्क नहीं किया, कौन कर सकता है हजरत अली जैसा इश्क? इमाम हसन ने इश्क नहीं किया। ये तज़किरा गौसिया है, बात थोड़ी गहरी है, शायद अक्सर अहबाब इसकी गहराई को समझ ना सकें। हजरत अभी बच्चे थे इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपने एक दिन ना हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल पूछा, बाबा जी तुहानू किहदे नाल प्यार है? आपने पेशानी चूम के फरमाया हसन तुझसे। फिर पूछा फिर किससे? फरमाया तेरे भाई हुसैन से। फिर किससे? फरमाया तेरी अम्मा सैयदा फातिमा से। ये फिर किससे? फिर तेरे नाना जान जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि सलातो वसलाम। ये बचपन था इमाम हसन का। आप आगे से फरमाने लगे, अब्बा जी वो ताड़ा दिल लेके मेहमान खाना है नहीं, मोहब्बत कट्ठियाँ कर ली हैं। मोहब्बत तो एक ही रहेगी हजरत। ये इमाम हसन बचपन में है हजरत। ये सूफिया में एक फिक्रा है जिसको कहते हैं तत्हीरुल कल्ब मा सिवा अल्लाह, कि सिर्फ दिल में अल्लाह की मोहब्बत रह जाए, अल्लाह की मोहब्बत हर मोहब्बत पर गालिब आ जाए। इमाम हसन ने इस जानिब इशारा किया। अब इमाम हसन के इश्क का बचपन में ही आलम है, तो आप तसव्वुर करें हजरत फिर जवानी में क्या आलम होगा इमाम हसन। हजरत ढूंढने से आपको तारीख में नहीं कोई मिलेगा। लिखा है चार बार इमाम हसन, यहां तो हजरत किसी से मांग लो दिल को हाथ पड़ जाता है सबके, हजरत बंदा रोना शुरू कर देता है। हजरत अंबार लगे हैं हजरत पैसे। इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु ने चार बार अपने घर का सारा माल अल्लाह के रास्ते में दे दिया, चार बार कुछ भी नहीं छेड़ा, झाड़ू दे के जो कुछ था निकाल दिया, सारा कुछ दे दिया। अभी भी इमाम हसन को इश्क नहीं हुआ? फिक्रों पे गौर करो यार, ये कैसा फिक्रा है? नहीं हजरत, हाँ ये है इश्क बड़ों ने किया लेकिन जैसा हुसैन ने किया कम नहीं किया हजरत, ये फिक्रा है। ये नहीं कहना आज के बाद कि इश्क जी सिर्फ दो ही बार होया, हुजूर का भी इनकार आया है। जैसा इश्क हुजूर ने किया कर कोई नहीं सकता हजरत। जरा आजमाइशें तो देखो, जरा इब्तलाएं तो देखो हजरत। नबी अलैहि सलाम ने बाकी का इश्क तो हजरत एक अलहदा बात रह गई ना, मैं अंबिया के मुकाबले में बात करूं। हुजूर नबी अलैहि सलाम ने फरमाया वो मसाइब जो सारे अंबिया पर उतारे गए अगर उन्हें एक पलड़े में रख दिया जाए, हजरत इब्राहिम की आजमाइशें, हजरत नूह की आजमाइशें, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम सलामुल्लाह तआला अलैहि मजमईन की आजमाइशें, हजरत यहया, हजरत जकरिया, सबकी आजमाइशों को एक पलड़े में रखा जाए और मोहम्मद अलैहिस्सलाम की आजमाइशों को एक पलड़े में रखा जाए तो मोहम्मद का पलड़ा भारी होगा। जरा मकाम तो देखो यार,
अभी दुनिया में आए नहीं हुजूर नबी अलैहि सलाम, वालिद मुख्तरम इंतकाल कर गए। अभी हुजूर नबी अलैहि सलाम 6 साल के हैं, अम्मा जान इंतकाल कर गई, दादा जान इंतकाल कर गए, हजरत अबू तालिब इंतकाल कर गए, आपकी जोजे मोहतरमा जिनसे हुजूर को बड़ी मोहब्बत थी, हुजूर की दिलजोई करने वाली हजरत खदीजा इंतकाल कर गई, 3 साहबजादियां हुजूर नबी अलैहि सलातो सलाम की आपकी हयात तैयबा में इंतकाल कर गई। यहां छोटी सी बात हो, सारे सर पे हाथ रख के, कल मुझे एक बंदा हाँ परसों चौथ एक बंदा मिल गया, हफ्साब मैं मर चला डिप्रेशन न, मैं क्या हुआ, बस हफ्साब अजकल मामले ठीक नहीं, मैं किन्ने के तेरे मामले ठीक हो खराब होंगे, जाकर आज को किताब उठा कर ना हुसैन को पढ़ना, तुझे लग पता जाएगा तू की डिप्रेशन उठाए। हजरत एक एक करके सारे अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दी है, करबला में कोई डिप्रेशन का तसव्वुर, ये आज के बाद पहले किसी आलिम से रुजू करो। हजरत एक फिक्र आया है, हजरत चलो कोई एक आधा भी नहीं, हजरत सबका इनकार हो गया जी, इश्क सिर्फ 2 बार हुआ, अल्लाह ने किया हुआ, बाकी किसी ने किया ही नहीं। मौला अली का इनकार, हजरत हसन का इनकार, सैयदा फातिमा का इनकार कि जी नहीं बस इश्क नहीं, ये है इश्क बड़ों ने किया हजरत, लेकिन जैसा हुसैन ने किया ये सबके हिस्से में नहीं आया। गौर किया करो और मोहब्बत में इस जानिब ना जाओ हजरत के अपनों का इनकार कर डालो। हुसैन हुसैन है हजरत, हुसैन को ऐसे झूठे फिक्रों और झूठे सहारों की जरूरत नहीं है, हुसैन उमिन है कोई हजरत, मुकाबले कर रहे हो ना हजरत, है कोई ऐसा जिसके लिए हुजूर ने फरमाया हो कि हसन और हुसैन नौजवाना ने जन्नत के सरदार हैं, फिर क्यों झूठे जुमले लाए जा रहे हैं हुसैन के लिए, हुसैन को ऐसे जुमलों की कोई जरूरत नहीं है। हुसैन उमिन्नी वाना मिनल हुसैन, हुजूर ने फरमाया अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, ए अल्लाह जो हसन और हुसैन से मोहब्बत रखे तू उससे मोहब्बत रख, जो हसन और हुसैन से बुग्ज रखे तू उससे बुग्ज रख। हजरत हुसैन को ऐसे फिक्रों की क्यों जरूरत पड़ गई। आज के बाद हजरत ये बड़ा ध्यान रखना है, कोई फिक्र आए पहले किसी आलम दीन से रुजू करो हजरत कि ये फिक्रा आगे चलाना है कि नहीं चलाना है, इस फिक्रे की गहराई क्या है, ये फिक्रा क्या माने दे रहा है जी, अल्लाह होने का भी लोगों ने दावा किया, मोहम्मद होने का भी दावा है जी, हुसैन होने का किसी ने दावा नहीं किया। मैं असल में रिकॉर्डिंग हो रही, मैं इसके नहीं अब गहराई तक जाऊँगा कि इस फिक्रे का मानी क्या बनता है कि हजरत हुसैन को अल्लाह और अल्लाह के रसूल से भी ऊपर ले गए, नहीं, हुसैन उमिन्नी वाना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है मैं हुसैन से, ऐसे फिक्रों की हमारे हुसैन को कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ने हुसैन को बड़ी इज्जतें अता की हैं, अल्लाह ने हुसैन को बड़े दर्जे अता फरमाए हैं, आप तो नौजवाना ने जन्नत के सरदार है और जन्नत में बूढ़ा कौन होगा, इससे पता चला सारी मखलूक के सरदार हसन और हुसैन है, इसलिए ऐसे फिक्रे आज के बाद नहीं चलाने है। पहले अगर आया है, मेरी तकरीबन फेसबुक है, व्हाट्सएप है, आपके पास है, माशाल्लाह गुलाम हैदर खादमी साहब हैं, अफज नियाज साहब हैं, इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब बड़ी बड़ी शख्सियत हैं, सैयद अली रज़ा शाह साहब हैं, बड़े आलमी दीन हैं हजरत, पूछ लो उनसे हजरत, लेकिन ध्यान रखना हजरत कहीं मोहब्बत मोहब्बत में हम कुछ ऐसा ना कर जाएं जो ना अल्लाह को पसंद आए ना अल्लाह के रसूल को पसंद आए। हाँ, और हमेशा हजरत वो रास्ता इख्तियार करो जो कुरान और हदीस ने बताया है। ये 10 मुहर्रम था ना हजरत, जनाब हम रजों को रजा रहे थे हजरत, रजों को रजा रहे थे, और जितना रिस्क हमने 10 मुहर्रम पे ज़ाया किया ना हजरत, अल्लाह की पनाह है। मैं तो भाई सड़कों पे घूमने वाला हूँ, एक प्रोग्राम से दूसरा, दूसरे से तीसरा, हम तो देखते हैं एक बंदा, मैं अपने कान में आई आवाज़ आपको बता रहा हूँ, एक बंदे ने अपने हाथों में चनों के चावलों का छापर पकड़ रखा था, वो आगे कहीं से कीमे की आवाज़ लग गई, तो दूसरे को आवाज़ दे कहता छोटो या छापर अगे कीमे वाले ने, उसने वो चन मेरी आंखों के सामने उसने फेंके और वो कीमे वाले लेने चला। अब पक्की बात है हजरत, अगर आगे उसको कहीं छोटे गोश्त वाले मिल गए होंगे तो उसने कीमे वाले भी फेंक दिए होंगे, नहीं हजरत जब भी कोई ऐसा, देखो ना कितनी फजीलत बयां की गई कि भाई जो अशूरा के दिन अपने दस्तरखान को वसी करेगा सारा साल उसके दस्तरखान में बरकत रहेगी, तो हजरत अगर कोई अपने दस्तरखान को वसी कर रहा है तो इतनी बरकत है, तो अगर हम किसी के दस्तरखान को वसी करते तो फिर क्या होता है। कोशिश करते हैं हजरत जब भी ऐसा कोई दिन आए रजों को ना रजाओ, ये हमारा ये हाल है, वो जो पंजाबी में कहते हैं ना ढिड रज गया अखां नहीं रजियां, कोई भी हजरत ढिड रजिया दही सारे अखां नहीं सर रजियां, लालच नहीं सांस ले रहे दे रात। कोशिश करो हजरत जब भी कोई ऐसा मामला आए देखो यार मेरे इर्द गिर्द केड़ा केड़ा माड़ा है, आज इमाम हुसैन के नाम का लंगर उनको भेजूंगा, आज मेरे नाम का, और हर आने वाले फोन रिकॉर्डिंग हो रही है मैं हर एक को ये जवाब दे रहा हूं, जितने अहबाब परेशान हैं
जी आप साहब देखो किसी ने रिजक नहीं, किसी ने रिजक नहीं बांधा हजरत, कापी पेन से लेके बैठो। ये वो हबाब जिनको अल्लाह ने माल दे रखा है, देखो हजरत मेरे माल का कौन कौन हकदार है और मैं उसको नहीं दे रहा, हक अदा करो, सारा मामला ठीक हो जाएगा। मुझे याद है मैंने पहले भी सुनाया और मैंने 10 मुहर्रम पर ये वाक्या तकरीबन हर जगह सुनाया, वो भाई देखो गौर करो क्या मामला है।